पता है शीशे में देख के क्या कर रहे हो आप? क्या कर रहे हो मैम? ओके, काम कर रही है। क्या काम कर रहे हो जी? मैडम जी क्या काम कर रहे हो आप? हाँ? क्या काम कर रहे हो आप? देखिए। अच्छा सबको हाय बोल दीजिए, इधर देख। हाय। मैं क्या करता हूँ? लंच कर लिया आपने? खाना खा लिया? हाँ। क्या क्या खाया? आपने क्या खाया बेटा? ये चम्मच ऑफिस का है। हाय। कैसा लगा? मजा आया? कितना मजा आया? अच्छे से रखो, अच्छे से, खुद से। हाँ वेरी गुड किट्टू, बहुत अच्छी है, वेरी गुड। हाँ इधर देखो, इधर। ये काम करती है किट्टू, काम करती है। हाँ वो भी लोग दो, वो भी सब लोग दो, सब। पीच पीच। ओले क्या काम कर रहे हो? ऑफिस का काम कर रहे हो? अरे बाप रे, ओहो इतना बड़ा बिजनेसमैन है ये। क्या काम कर रहे हैं कि तुम? जूस पी रही हूँ। ओह आहा। अच्छा रख दो, काम करो, फिर बॉस है ना ये, बॉस। क्या काम कर रहे हो आप? देख, आँख से आँख दो। हाँ। ऐसे तंग करेगी अब। हमें कुछ करने दो बेटा। अच्छा है किट्टू। देखो देखो, साफ करो। ये तो मेरा आदत है यार। ये देखो मेरी। काम कर लो। जल्दी बोलो बेटा। 1 आप क्या कर रहे हो? आप क्या कर रहे हो बच्चा? क्या कर रहे हो? 1 2 सुना दो। हाँ टिंग, वेरी गुड। 5 के बाद 6
देख मामा नहीं खाना नहीं है, देखना है। देखना है। मोटा आजी आजी थैंक यू बोलो। खाने बैठो इधर। वाह मेरे लिए अलग लाओ पर फंस ना जाओ ना। किट्टू हम करो गिरने वाला है। मोटी खाने थैंक यू बोलो। क्या इधर रोल आज क्या इशू मैं मारे इशू गाड़ी नंबर क्या हो गया मुझे बताओ। क्या देखा आपने? क्या क्या देखा? क्या? कोकोच। अच्छा टंग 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 ऊपर देख, ऊपर थोड़ा चल, आजा। बस चल चल। अरे कौन है वो, जानती है क्या? किट्टू कहाँ आ गई? कौन सा ये वाला? कौन सी चाहिए बताओ? कैसी है किट्टू आइसक्रीम? यम्मी है। दिखाओ, फेस दिखाओ आपका, खा के दिखाओ, टेस्ट करो, खा के दिखाओ, सबको बताओ आपको आइसक्रीम कैसी लग रही है। ओके यम्मी। यार अच्छा है। गुस्सा कर दो, मामा को दिखा दो गुस्सा। चोरी कर रहे हो आप? फ्रिज में चोरी कर रहे हो? ये क्या कर रहे हो? क्या निकाल रहे हो? बताओ क्या चाहिए? क्या क्या चाहिए? बनाया? दिखाओ। वाह, ये क्या बनाया? ये शर्म आ रही है? शर्म आ रही है? कैसे आती है शर्म? दिखाओ, शर्म दिखाओ। कैसे आती है
शर्म दिखाओ, मुंह पर करके शर्म दिखाओ, शर्म। ओहो ऐसे आ रही है भाई शर्म।